भाई आधे से ज्यादा यूट्यूबर को ये पता ही नहीं होता कि उनके वीडियो में साउंड इफेक्ट कहाँ से लाने हैं। मतलब वो शॉर्ट वीडियो में तो देखते हैं पर लाने कहाँ से वो पता ही नहीं होता है। तो भाई उसके लिए आपको गूगल पे जाना होता है और उस वेबसाइट का नाम है instant.com। और भाई उस वेबसाइट के अंदर जाने के बाद आपको फेमस साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं जिस के और या उससे भी ज्यादा व्यूज पा सकोगे। तो लाइक करके जाना।